I have only one member here in the class, the only participant named Rajiv Vizier. No one else has joined my class here, maybe because the students are too busy to take any class. Yeah, time to start the class with Aisha Vizier here. Let me share my screen with you, Aisha. Here, today. Sir, thank you. Our topic is transformational generative grammar. So we have already discussed this topic in the class as well, but I'm going to discuss this topic with a different angle, right? With some more information, with some different information, right? And we will also, this is a kind of very extended topic. This topic is we will proceed with this topic today, tomorrow, or a day after tomorrow, just some proceed karenge. This topic will become more mathematical, more technical. This may kind of, there are theories involved in this topic, theories at work in this topic, right? So at the start, we will just build our pitch, build our background, you can say, for the advanced or highly advanced information, the mathematical information. And in this topic, the three lectures will come, those will be technical, demanding, but those lectures or those information, you can say, demand some cognizance, more cognizance or more focus. This is the thing. Those are not that difficult to understand. Those are understandable, easily understandable. But for those topics, you will have to be very careful at the start of this topic, and then gradually we will be building our basics here, and we will be kind of making solid base. If we have solid base for this topic, transformation, gender, grammar, or Chomsky theories, basic very strong, so we will be very much in a position, in a good position to understand those things as well, which I'm going to discuss a day after tomorrow, after this lecture, tomorrow or the day after tomorrow. Let's start the transformation generative grammar, how this concept developed, and what is transformation, what is generative, so how this topic is named as transformation generative grammar. The term transformational generative grammar is used to refer to Noam Chomsky's theories about syntax, which have been touched upon in the last chapter, right? Ye usse refer karta hai Chomsky ki theory jo humne last chapter mein yesterday ya usse pehle wale lecture mein ki thi. Ye theory sabse pehle present ki gayi thi in the book Syntactic Structures, is book mein, which was published in 1957. As Chomsky is quite an old man, right? So 1929 maybe he has been famous for so long, okay, for linguistics. So he has done a lot. So this book, which you can see, 1957, was Syntactic Structure published, which maybe that is almost equal to Pakistan's age. So it does mean that he and those countries are quite ahead from our country, from the third world countries and linguistics and in so many areas, specifically, especially in this area, because we are touching this area today, linguistics. Hamare yahan ye field aur zyada nahi hai, unke liye bhi nahi hai, lekin hamare liye aur zyada. Agar aapko Chomsky ke bare mein zyada ideas, wagera ke aspects ko ya uske thoughts ko dekhna hai, to read the French linguist Mitsu Renard's interview of Chomsky in a book titled On Language. In a book title, his book title on language, he actually explained that interview. Or Chomsky's ideas, thoughts, explained. Basically, Chomsky tried to find certain rules which would create well-formed sentences of a language. Chomsky ऐसे rule create, well-formed rule बनाना चाह रहा था कि जो well-formed sentences बनाए language की, किसी भी language के लिए, specifically English के लिए. He wanted to make certain rules or ABC or random rules, right? He wanted to make some well-formed rules to form well-formed sentences. आप यूं कह लें ताकि वो language rules की base पे बहुत सारे sentences हम बना सकें. A set of finite and infinite rules, jo baat ki thi pehle bhi class mein. A sentence was defined as being well formed if the native speakers, yani sentence well formed kaise hoga according to him,
A sentence was defined as being well formed if the native speakers of that particular language felt that it was correct or grammatical. अगर नेटिव स्पीकर उस लैंग्वेज को पता चले या उसे फील हो कि ये करेक्ट है और ग्रामेटिकल है तो इसका मतलब है द सेंटेंस इज वेल फॉर्म. यानी हम बीइंग द नेटिव स्पीकर ऑफ हिंदी को और उर्दू अगर हमें लगता है कोई सेंटेंस दैट इज करेक्ट और ग्रामेटिकल तो इट डज मीन द सेंटेंस इज वेल फॉर्म. इसी तरह द सेम इज केस विद इंग्लिश. इफ एन इंग्लिश नेटिव नेटिव इंग्लिश स्पीक consider some sentence or feel that a sentence is well formed, so it does mean the sentence has correct sentence is correct and it grammatically and syntactically. So as Chomsky wanted to create rules of said a general kind of work about language, he had to use what is seen by many as mathematical terms. Yani Chomsky ne chaha tha ki sirf main wo specific rule na banaun, yani isse language ke liye usne ek general rule banane chahe the language ke liye, right? So he had to use what is seen by many as mathematical terms. In mathematical terms, में उसने अपनी चीजों को बयान किया है. आप देखेंगे कल परसों वाले लेक्चर में थोड़ी ज्यादा चीजें मैथमेटिकल प्योरली मैथमेटिक्स जैसे इन्वॉल्व होती है. चॉम्स्की की क्योंकि मैथ में इंटरेस्टेड भी हैं यूं कहना चाहिए बिकॉज ही इज फॉर्चुनेटली स्टिल अलाइव. फॉर इंस्टेंस ही डिफाइंड अ लैंग्वेज एज फॉलोज. उन्होंने डिफाइन कैसे लैंग्वेज फॉलो किया था हमने पहले भी इस डेफिनेशन को देखा हुआ. I will consider a language as soon as Rashid has entered the meeting. I will consider a language to be a set of finite or infinite of sentences. Set of infinite or finite rules होगा. पर यहाँ पे I think of sentences maybe something wrong या यहाँ पे rule था मुझे याद पड़ रहा है इस definition. क्योंकि language को Chomsky यूँ देखते हैं set of sentences ठीक है. I will consider a language to be a set finite or infinite of sentences. Any language ko you measure karte hain ki finite bhi aur infinite sentences ki upar banenge language ko. We samajhte hain ki language is basically built of finite or infinite sentences. But he also said that it was not mathematics. If he was doing, for instance, he told Mr. Ronald. Mr. Ronald, jo humne pehle baat kiya ho. Lekin still Chomsky samajhte the ki mathematics, ये लैंग्वेज की ऐसी चीज नहीं तो फुली मैथमेटिक्स. ऑल्दो ही यूज मैथमेटिक्स टू एक्सप्लेन द लैंग्वेज टू एक्सप्लेन लिंग्विस्टिक्स राइट स्टिल ही थिंक्स दैट लैंग्वेज इज नॉट मैथमेटिक्स. ऐसा नहीं है कोई जो कर रहे हैं कोई ना उन्होंने यही बात मुझसे को इन लफ्जों में बोली है. इट टर्न्स आउट दैट द वे टू स्पीक प्रिसाइजली इज बाय फॉर्मलाइजेशन बट इट वुड नॉट बी करेक्ट टू कंसीडर दैट एज मैथमेटिक्स. For example, some variety of recursive function theory provides the means in principle to express linguistic rules. But up to that point, this is formalization that not mathematics. कहते हैं कि जो आप बोलते हैं precisely वो formalization तो जरूर है. आप rules बनाते तो जरूर हैं, formulate तो जरूर करते हैं ताकि उनसे फिर language बन सके. लेकिन इसको ये ना समझें कि वो mathematics है. ये बार बार यूँ कह रहे हैं कि the terms which Chomsky used and the way Chomsky wanted to explain language, that is a mathematical way. So he still wants to justify here that it doesn't necessarily mean that the thing he is going to explain is mathematics. Aisa phir bhi nahi hai ki although he used mathematics to explain the things, like instead it is not mathematics, it is something formalization. Yani aap rules ko formulate kar rahe hain, bana rahe hain, for the sake of creating sentences. That's not mathematics at all. What he meant by his definition of language was that any language, whether English or Urdu or Hindi or any other you can think of, was made up of number of well-formed sentences. Any language, unki murad ye thi ki jitni bhi languages hain, they are made up number of well-formed sentences. Well-formed baar-baar keh rahe hain kyunki sentences wohi hote hain jo well-formed ho. Well-formed na ho to wo phir meaning nahi dete, wo sentences nahi hote. Random baaton ko well-formed aap nahi keh sakte, sirf language nahi keh sakte. These sentences could be infinite since it is possible to keep making new sentences. कहते हैं कि sentences infinite हो सकते हैं क्योंकि ज़ाहिर है लामहदूद because आप हमेशा ये possibility होती है कि to try to make new sentences, invent new sentences, discover new sentences. ठीक है ज़्यादातर invent की जाती हैं discover तो नहीं इसके लिए वेदर invent वेदर है जस तो इसलिए वो कहते हैं कि this is sentences could be infinite, language could be infinite indeed. Or at any given time, for example, at the moment you are reading this, the number of sentences is actually finite. कहते हैं कि अभी किसी भी finite time पे अगर आप देखें, जैसे कि अभी हम पढ़ रहे हैं किसी language को, for example, English को,
नंबर ऑफ सेंटेंसेस एक्चुअली फाइनाइट है, राइट, यानी अभी भी जितने भी वो देखें तो फिर भी हम उनको गिन सकते हैं, वो महदूद है, लेकिन एक वक्त पे देखें तो आपको फाइनाइट लगेंगे, आपके पास लगेंगे, वैसे लैंग्वेज में फाइनाइट लगेंगे, लेकिन उसे एक वक्त स्पेसिफिक टाइम के बैरियर को उठाएं तो ओवरऑल लैंग्वेज तो इनफाइनाइट लगेगी, बिकॉज क्या पता हम अभी बात खत्म करें तो एक मिनट में कोई और किसी के जहन में सेंटेंस है, हर बंदे के जहन में डिफरेंट इन्वेंट की हो, सो देयर इज स्टिल अ पॉसिबिलिटी दैट द नंबर ऑफ सेंटेंसेस आर इनफाइनाइट, ठीक है, लैंग्वेज इज इनफाइनाइट, तो लैंग्वेज क्योंकि जनरेट होती रहती है, ये चॉम्स्की का बिलीव है, वो जनरेट होने के बाद ट्रांसफॉर्म भी होती रहती है, तो तभी इस प्रोसेस को जनरेटिव ट्रांसफॉर्मेशन जनरेटिव ग्रामर कहा जाता है। आप देखें डेट इज एट दिस मोमेंट दे कैन एक्चुअली बी काउंटेड द ऑफ कोर्स मोर सेंटेंस विल प्रोड्यूस आफ्टर फिक्स टाइम ऑफ द वे दे आर काउंटेड इन होगी बात अकॉर्डिंग टू चॉम्स्की दिस ग्रामर इज जनरेटिव सिंस इट कैन जनरेट और क्रिएट एन इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेंटेंसेस, राइट, जनरेटिव क्यों है, बिकॉज इट इज एबल टू क्रिएट एन इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेंटेंसेस एंड it is called transformational as well since a basic or simple sentence like transformation kaise hai ki kaise ye transform karti hai nayi cheezon for example kehta hai ki basic sentence bhi dekhe kaise change hote hai I read the book is a basic sentence which can be changed and transformed into a number of sentences with either the same meaning ab isko aap jo bhi keh sakte hain the book is being read by me ye baat humne dusri book se bhi ki thi notes mein aur ab isme koi zyada cheeze hain और वो डिफरेंट मीनिंग है और यानी उसी बेसिक सेंटेंस को हमने यूं भी चेंज किया है यानी हमने एक हेल्पिंग वर्ब स्टार्ट के लिए डू आई रीड द बुक आई रीड द बुक डोंट आई अब देखें ये डिफरेंट मीनिंग्स हो गए लेकिन उसी बेसिक स्ट्रक्चर इज ये आपके बेसिक स्ट्रक्चर है आई डू नॉट रीड द बुक तो इट डज मीन सेंटेंसेस ट्रांसफॉर्म सो फर्स्ट दे आर जनरेट दे गेट जनरेटेड उनको जनरेट किया जाता है और यू कैन से ग्रामर इज जनरेटिव क्योंकि वो ग्रामर पे जनरेट करती है ना नए नए ये वाले सेंटेंस जितने भी है बेसिक सेंटेंस को तो ग्रामर जनरेट कर रही है फिर ये ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं राइट लाइक दिस तो डज मीन चॉम्स्की बिलीव इन दिस थिंग दैट ग्रामर इज जनरेटिव ट्रांसफॉर्मेशन ग्रामर हिज ग्रामर इज जनरेट ट्रांसफॉर्मेशन जनरेटिव ग्रामर राइट बिकॉज सेंटेंसेस आर लैंग्वेज टू हिम ट्रांसफॉर्म आफ्टर जनरेशन What we have done is that we have transformed the basic sentence by adding words, deleting words, and above all by the moment, etc. So, जो आपको पर हमने बात कर दी है और transformation generative grammar को आप in short TG भी कह सकते हैं. Properties of TG. TG की properties क्या? TG has the following properties. It will generate only the well-formed or grammatically correct sentences of language. फिर ये बार बार बात होती है वेल फॉर्म की और ग्रामेटिकली करेक्ट क्योंकि बिकॉज ऑफ द सेंटेंस इफ द वर्ड्स आर नॉट वेल फॉर्म और ग्रामेटिकली करेक्ट तो डज मीन दे डू नॉट फॉल अंडर द एम्बिट ऑफ लैंग्वेज राइट बिकॉज दे कैन नॉट बी डिकोडेड दे कैन नॉट बी अंडरस्टूड इफ द लैंग्वेज कैन नॉट बी अंडरस्टूड और डिकोडेड सो इट इज नॉट लैंग्वेज एट ऑल इट इज जस्ट दे आर जस्ट साउंड्स ठीक है सिंपल साउंड्स आर नॉट लैंग्वेज तो वो वेल फॉर्म्ड होने चाहिए इस तरह वर्ड्स भी वेल फॉर्म्ड होने चाहिए ग्रामेटिकली करेक्ट होने चाहिए It will not generate. दूसरी property इसी को extend कर रहा है. It will not generate a sentence that to say a syntactic structure which is ill-formed or incorrect. वही बात कर रहे हैं जो है वो जिस कर. Since it is meant to create those rules and principles which are in the mind or brain of a native speaker. हाँ. कहते हैं कि अगर वो well-formed native correct नहीं होंगे तो फिर जाहिर है वो meaning नहीं होगा rules नहीं होंगे follow करेंगे तो फिर नहीं हो correct होगा. लेकिन कहते हैं कि वो correct वो क्यों नहीं करेक्ट या वेल फॉर्म होंगे बिकॉज सिंस इट इज मेंट टू क्रिएट दोज रूल्स एंड प्रिंसिपल विच आर इन द माइंड ऑफ अ ब्रेन ऑफ अ नेटिव स्पीकर जो हमने बिल्कुल स्टार्ट में लेक्चर की बात की थी कि लैंग्वेज को कैसे हाउ द लैंग्वेज बिकम्स वेल फॉर्म आर ग्रामेटिकली करेक्ट ऑन द बेसिस ऑफ अ जस्सी एंड ऑफ अ नेटिव स्पीकर राइट वो नेटिव स्पीकर बताएगा कि हाँ जी सेंटेंस वेल फॉर्म है it is grammatically correct and well formed agar native speaker ka brain ya mind usko samajhta ki it is not well formed correct or not correct so it does mean the sentence not well formed or it is incorrect to sentence ko well formed and correct banane ke liye native speaker faisla karega yes native speaker hi bata sakte hain na ki second language native speaker have authority jaise hamari language pe hame aur unki language pe these rules and principles fir humne natives ko follow bhi karna hoga These rules and principles are by definition about that form of language which native speakers consider to correct. Well, yes, boy. अब देखा होगा हम लोग we are not going to kind of
जनरेट इंग्लिश वर्ड्स हम नहीं करते, हाँ कुछ को ट्रांसलेट कर देते हैं वर्ड्स को, फॉर एग्जांपल जो कि हमारे पाकिस्तान में पाए जाते हैं स्वदेशी चीज़ें हैं, हम उन्हें ट्रांसलेटरी एक वर्ड दे देते हैं, बट डजंट नेसेसरली मीन के दे दैट वी आर क्रिएटिंग लैंग्वेज, हम लैंग्वेज नहीं क्रिएट कर रहे इंग्लिश, बिकॉज दिस इज देयर लैंग्वेज एंड दे हैव अथॉरिटी एंड दे हैव प्राइवेट टू क्रिएट लैंग्वेज एंड वी हैव प्राइवेट टू क्रिएट आवर ओन लैंग्वेज. This grammar will, or this property TGG, this grammar will have recursive rules, right? Recursiveness kya hai ji? This property of recursiveness is the capacity of a rule to be applied again and again in order to generate an infinite set of values. Ye recursive rule yani recursiveness aisi capacity hai. Please let me think about it. ऐसी प्रॉपर्टी विच कैन बी अप्लाइड अगेन एंड अगेन ऑर्डर टू जनरेट एन इनफाइनाइट सेट ऑफ वैल्यूज, यानी आप ऐसे उसे बार बार अप्लाई करके इनफाइनाइट सेट ऑफ वैल्यूज आप निकाल सकते हैं. फॉर एग्जांपल कैसे आगे हम देखेंगे, इन दिस केस बाय वैल्यूज वी मीन न्यू कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स, राइट? वैल्यूज की एथिकल वैल्यूज मॉरल वैल्यूज की बात नहीं हो रही, राइट? वैल्यूज के यहाँ से मुराद है वी मीन न्यू कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स which are grammatically correct. In other words, recursive rules allow us to generate an infinite number of well-formed sentences of language. आप जो भी कह सकते हैं, पहली चीज recursiveness की ये भी आप कह सकते हैं, property of recursiveness, the capacity of a rule to be applied again and again. And the second thing here, आप जो भी कह सकते हैं, in other words, recursive rules allow us to generate an infinite number of well-formed sentences. Let us see how recursive rules work. Consider the following sentence. This is the boy. ये एक simple sentence है. इस पे कैसे recursive rule follow कर सकते हैं? ये example हमने different तरीके से और title की example भी देकर के class में बात की थी. ठीक है, आपको याद होगा. और भी examples कुछ की थी. But here is different example. वहाँ पे कोई मतलब there is an old man who backed the window. इस तरह की example थी. जिसे book में how to study language थी. ये उस book में ना जा choose करी. आप देखें, आप रिकर्सिव रूल्स को फॉलो करेंगे, उसमें अप्लाई करेंगे बार बार वही चीज और फिर आप सेंटेंस को एक्सटेंड करते जाएंगे. नाउ इट कैन बी मेड लॉन्गर बाय एडिंग हु रोड द हॉर्स, यानी इसी बॉय के साथ यू कैन ऐड दिस फ्रेज एज वेल, हु रोड द हॉर्स. अब इसी तरह आप दोबारा इसी रूल को यानी हु वाले को या डैड वाले को आप रूल को अप्लाई कर सकते हैं, यानी आप बॉय को एक्सप्लेन करेंगे, राइट? इसी द बॉय के साथ एक्सटेंड करेंगे इंफॉर्मेशन, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन भी रिलेटेड टू बॉय. डैड चेज द फॉक्स, अब आपको रूल मिल गया कि हाँ जी इस बॉय के बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, हु के साथ देख सकते हैं, डैड के साथ देख सकते हैं, तो यू आर अप्लाइंग दिस रूल अगेन एंड अगेन. देखिए अगेन आप ये कह रहे हैं डैड चेज द जैकॉर, तो आपने अगेन एक रूल एक्सटेंड कर दिया. तो हियर इट डज मीन के यू हैव you can apply, you can add unlimited number of phrases here. आप बहुत सारी कर सकते हैं, sentence extend होता जाएगा. This is recursiveness as well. और लेकिन ज़ाहिर है इस तरह आप नहीं करते, वो इस तरह करेंगे तो sentence will look awkward. तो you use limited sentences जो कि आप संभाल सकें, जो कि दो sentences which you specifically do not bore your readers or your listeners. But if we keep adding new sentences beginning with who or dad, we will never finish the sentence. Even if we run out of words and have to begin with boy or horse again, this kind of change is called embedding. यानि ये change आप जो ला रहे हैं इस तरह की, और इस change को आप कहते हैं embedding, right? तो आप जो extra information दे रहे होते हैं embedding इसे कहते हैं. आप embedding में क्या करते हैं कि आप small sentence को जोड़ देते हैं एक larger sentence के साथ, या phrases को जोड़ देते हैं लार्ज सेंटेंस के साथ. बट रिकर्सिव रूल्स कैन वर्क इन अदर वेज टू, कहता है कि ये डैट और टू के अलावा, सॉरी हु के अलावा भी रिकर्सिव रूल कर सकते हैं वर्क. कैसे? वन कुड इवन कीप एडिंग एंड, एंड के साथ आप कर सकते हैं टू क्रिएट एन एंडलेस लिस्ट. आप एंड के साथ एंड लगाते जाएं और करते जाएं, एंड लिखते जाएं, आर लगाते जाएं, यू करते जाएं. द पॉइंट टू रिमेंबर इज दैट रिकर्सिवनेस अकाउंट फॉर द एंडलेस क्रिएटिविटी ऑफ लैंग्वेज, यानी ये इसकी जिम्मेदार होती है एंडलेस क्रिएटिविटी ऑफ लैंग्वेज. रिकर्सिवनेस ऐसी चीज है, अच्छी चीज भी है, और आप ओवर यूज करेंगे तो बहुत बुरी चीज भी है लैंग्वेज में, राइट? तो ओवरऑल इसे अच्छा अगर कंसिडर किया जाए तो कह सकते हैं दिस इज अकाउंट फॉर एंडलेस क्रिएटिविटी ऑफ लैंग्वेज. क्योंकि इस रूल की बेस पे चॉम्स्की समझता है रिकर्सिवनेस कि ये क्रिएटिविटी लैंग्वेज को दे रहा है, राइट?
आप यू गेट सो मेनी आइडियाज हियर, यानी एक सिंपल बॉय को आप एक्सप्लेन करने के लिए यू गेट, मतलब एक रूल आपको मिला है और देखें और उसकी बेस पे आप यू आर एबल टू क्रिएट अनलिमिटेड नंबर ऑफ इनफाइनाइट नंबर ऑफ फ्रेजेस या वर्ड्स, अदरवाइज आपको नॉर्मली तो नहीं होता ऐसे मिलता आइडियाज, लेकिन जहाँ पे एक रूल मिला उसकी बेस पे आपको पता चल गया हाँ जी हम फिर ये भी लगा सकते हैं, ये भी लगा सकते हैं, यूं भी एक्सटेंड कर सकते हैं, बट वी कैन अप्लाई अ रूल अगेन एंड अगेन, वी कैन क्रिएट एन इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेंटेंसेस आउट ऑफ फाइनाइट वर्ड्स एक्सेट्रा. ओके लेट्स मूव टुवर्ड्स डीप एंड सरफेस स्ट्रक्चर. Deep and surface structure, we also have, we have already discussed this topic as well, and with a different angle, right? Or different examples maine aapko di thi deep structure ki, SVO yani subject verb object ki ek formula ki base pe, aur jahan pe hum dekhenge sirf generally ki deep or surface structure ko define kaise kar sakte hain ya what iska meaning kya hai, right? Examples ke taur pe aapko wo aapke paas thi bhi un example ko, you can once again go through those examples there which might be which must be with you in your notes. Let me jump back to this. आप इस deep और surface structure में देखें कि first sentence और second sentence है. I read the book was read by me. दो आपके पास sentences यहाँ पे कहा जा रहा है कि the first one is simpler than the second one. कैसे? Because first one में simple S word use हुआ है. I read यानी I is subject, S और V is verb और the book is object. SVO को यानी रूल को फॉलो किया गया यहाँ पे, दूसरे में भी वही किया गया, द बुक वाज रेड बाय मी, लेकिन एक डिफरेंट तरीके के साथ. यहाँ पे भी एक सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट किया, लेकिन ऑब्जेक्ट को आपने पहले लाए हैं, यानी ऑब्जेक्ट यहाँ पे ये नाउन ही है लेकिन सब्जेक्ट की पोजीशन पे ऑब्जेक्ट आ गया. वाज रेड अगेन वर्ब भी है, लेकिन ये अपनी जगह पे ही है, आपने सिर्फ इसे थर्ड फॉर्म निकाल दी है और पैसे बना दिया. बाई मी अगेन देख लें, मी यहाँ पे नाउन है लेकिन सब्जेक्ट आपने बना दिया ऑब्जेक्ट की जगह पे. अकॉर्डिंग टू चॉम्स्की सेंटेंसेस में बी प्रेजेंट इन द माइंड और ब्रेन एट टू लेवल्स. चॉम्स्की समझते हैं कि दो लेवल्स पे सेंटेंसेस होते हैं माइंड में आपके, सिंपल बेसिक और कर्नल सेंटेंसेस. कर्नल सेंटेंसेस बेसिक होते हैं वन सब्जेक्ट पर, कंसिस्टिंग ऑफ आइडियाज और रफ मीनिंग्स, यानी एक उस लेवल पे ये एक लेवल होता है. They are present at two levels. पहला level है simple, basic और kernel sentences consisting of ideas or rough meaning. यानी basic meaning को आपके पास जो idea होता है और या rough meaning भी होता है या simple sentence भी आपके mind में होता है, वो जो है ना that is present at a deep level. उसको deep level पे चम्मच के समझते हैं. Deep level आपको simple, basic kernel sentences देते हैं, एक rough meaning देते हैं, एक rough ideas देते हैं, right? The way these sentences are formed at that level is known as deep structure. उस level पे sentences जो बनते हैं, जिस तरह से बनते हैं, वो एक deep structure है. वो जो simple sentences जो बने होते हैं, right? वो kernel sentences जो बने होते हैं, जो SVO को हमने बोला था follow कर रहा है, right? वो उस deep structure को follow कर रहे होते हैं. However, we can see we can actually see sentences in the brain at that level. We cannot actually see sentences in the brain at that level. हमें उस deep structure पे हम देख तो नहीं सकते ना brain में जाकर के sentences. We only hear spoken sentences or see written ones at the surface level. हम brain में जाकर के उस deep level को unravel नहीं कर सकते, right? Until and unless आप लिख के ना दे दें या बोल के ना दे दें कोई बंदा. जब कोई बोल के देगा, लिख के देगा, वो सरफेस लेवल पे लेकर हमें देगा. सरफेस यानी ब्रेन से तो हट गया अब वो लेवल, आपके माइंड से तो हट गया वो लेवल, राइट? आप ऊपर एक लेवल पे आ गए, तो दैट इज अ सरफेस स्ट्रक्चर. तो सरफेस स्ट्रक्चर में फिर इस तरह की चेंजेस भी आती हैं, राइट? वो इस बेसिक लेवल से हट जाता है. सरफेस स्ट्रक्चर में आपके ट्रांसफॉर्मेशन भी लाते हैं, न्यू टेक्निक्स भी लाते हैं. एट दिस पॉइंट यू मस्ट अंडरस्टैंड क्लियरली दैट ऑल we can actually see or hear is the surface structure. अब सिंपल फिर जहाँ पे आपको समझ आ रही है कि चल के समझता है कि जितनी भी हम चीजें देख रहे हैं या सुन रहे हैं वो एक सरफेस स्ट्रक्चर पे लाई करते हैं. आप ऊपर वाली बात ऊपर वाले पैराग्राफ से यू मस्ट हैव गॉट दिस आइडिया दैट आफ्टर रीडिंग दिस पैराग्राफ यू आर इन एबल यू आर इन अ पोजीशन एंड यू आर एबल टू नो दैट ऑल द सेंटेंस विच लाई एट सम सरफेस लेवल यानी द सेंटेंस विच यू कैन सी और विच यू कैन हेयर दे लाई एट द सरफेस स्ट्रक्चर और दे फॉलो द सरफेस स्ट्रक्चर, राइट? वो एक सरफेस लेवल पे लाई कर रहे होते हैं. The deep structure or the deep structure is an abstract concept.
कॉन्सेप्ट, इसको एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट कहा जा रहा है, जाहिर है बिकॉज डैट डैट लाइज एट डीप लेवल एट एट अ लेवल विच विच इज नॉट विच वी कैन नॉट सी विच वी कैन नॉट टच राइट. So the deep structure is an abstract concept that is a theoretical concept that cannot actually be seen or touched or felt. वही बात कि हम इसको देख नहीं सकते, touch नहीं कर सकते, felt नहीं कर सकते, because it lies in brain or mind. वहाँ पे एक simple form में lie कर रहा है. But why do we talk of deep structure at D level then? अगर हम देख नहीं सकते, touch नहीं कर सकते, feel नहीं कर सकते, हम फिर इसकी बात क्यों करते हैं? Is it only to make syntax more difficult? क्या syntax को difficult बनाने के लिए? The answer is that we formulate certain hypotheses to explain certain facts that we can observe. देखिए हम कुछ आंसर इसका यूं देता है कि जैसे साइंटिस्ट एक हाइपोथेसिस कुछ हाइपोथेसिस देते हैं ताकि कोई सर्टन फैक्ट्स को वो स्टडी कर सकें या एक्सप्लेन कर सकें. मे बी कल को हाइपोथेसिस गलत हो या ठीक हो, डैट इज अनदर थिंग राइट. बट द थिंग इज डैट हाइपोथेसिस इज फॉर द सेक ऑफ फॉर्मुलेटिंग समथिंग फॉर्मुलेटिंग हम कोई आदमी वी फॉर्मुलेट दैट हाइपोथेसिस फॉर द सेक ऑफ एग्जामिनिंग और स्टडीइंग एक्सप्लेनिंग सर्टेन फैक्ट्स उसको करते हैं. तो सेम इज द केस हियर, एट डीप लेवल वी फॉर्मुलेट सम अ काइंड ऑफ हाइपोथेसिस. हम उस डीप लेवल पे एक हाइपोथेसिस फॉर्मुलेट कर रहे होते हैं राइट. हमें कोई गेस दे रहे होते हैं, हम कोई आइडियाज दे रहे होते हैं, रफ आइडियाज होते हैं राइट. और उस आइडिया की बेस पर देन यू आर एबल टू रीड और एक्सप्लेन और एग्जामिन सर्टेन फैक्ट्स, यानी आपको बाद में जाकर उस लैंग्वेज को डिफरेंट फॉर्म्स आप निकालते हैं, जनरेट करते हैं राइट ऑन द बेसिस ऑफ दैट हाइपोथेसिस इन द माइंड. अब डीप लेवल को एक हाइपोथेसिस का तकरीबन एसोसिएट किया जा रहा है. अ हाइपोथेसिस जस्ट अ गैस बट इट इज द प्रॉग इज द गैस ऑफ एन एक्सपर्ट इन दैट पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ नॉलेज. हाइपोथेसिस की डेफिनेशन है यस ये गैस होता है, कल को ठीक भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है राइट. लेकिन दैट इज नॉट एन एबीसी गैस. ये ऐसा नहीं कि हम लिंग्विस्टिक के बारे में गैस कोई कर दे, एक बंदा द वन हु हैज नथिंग टू डू विद लिंग्विस्टिक्स, यानी हम ऐसे बंदे को नहीं कह सकते जो जिसका काम है फार्मिंग या फिशिंग, उसे बोले आप एक हाइपोथेसिस दे दे लिंग्विस्टिक पे ठीक ट्रैक चला. नो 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 दैट्स नॉट अ थिंग एट ऑल. हाइपोथेसिस भी एक एक्सपर्ट की होती है एक पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ नॉलेज में, एक फील्ड में. Thus, it has a possibility of being correct, and even if it proves to be wrong, it helps researchers find out more and more about the facts being investigated. Yes, iske ye kehta hai wo possibility hoti hai galat cheez ko nahi, lekin agar theek bhi ho galat bhi ho tab researchers ko bahut sari cheeze they learn a lot of things regarding research and regarding that thing which is being investigated, yeah, which is being studied. The deep level is assumed since we think that the brain mind first assembled certain concepts, that is to say a basic centers. यानी ये अस्यूम किया जाता है डीप लेवल, क्योंकि हम समझते हैं चॉम्स्की समझते हैं कि जो माइंड है आपका ह्यूमन माइंड या ब्रेन है ये कोई सर्टन कॉन्सेप्ट्स को पहले असेंबल करता है राइट. कोई आइडियाज को असेंबल करता है, कोई आइडिया जनरेट करता है, कॉन्सेप्ट जनरेट करता है उन आइडियाज उन बेसिक फॉर्म में, बेसिक सेंटेंसेस की फॉर्म में. सो दिस वुड बी ऑपरेटेड अपॉन द रूल्स एंड चेंज इनटू मोर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस. और समझा जाता है कि डीप लेवल पे पहले वो सेंटेंस बनते हैं, होता है ऐसे ही है. आप देखते हैं अपना भी एक फिनोमेना यूं वर्क कर रहा होता है कि डीप पहले सिंपल होते हैं, देन फिर उनको कॉम्प्लेक्स किए जाते हैं. लेकिन पहले सेंटेंस आप जब लिख भी रहे होते हैं, पहले आपके पास एक सिंपल सी चीज़ आती है जब आप बोलते भी हैं, तो तब आगे जा करके आप फिर उसे एक्सटेंड करते हैं, यू मेक सेंटेंस मोर कॉम्प्लेक्स बोलते हुए भी, मे बी लिखते हुए भी राइट. उसी बेसिक स्ट्रक्चर से फर्स्ट लेवल आपका भी, यानी आप किसी आप इफ यू आर गिवन एन एसे, ठीक है, एन एसे टॉपिक, एंड इफ इवन इफ यू आर रीडिंग राइटिंग समथिंग इन एग्जाम, तो आप कह रहे आउटलाइन जो करते हैं, आउटलाइन लिखते हैं, आपके पास चार पांच पॉइंट्स होते हैं बेसिक से. उस चार पांच पॉइंट्स को देन यू एक्सटेंड इनटू एन एसे राइट, चार पांच पैराग्राफ में आप कन्वर्ट कर देते हैं. तो इट डज मीन द इंफॉर्मेशन और द सेंटेंसेस लाई इन एट डीप लेवल, दे आर जस्ट सिंपल सेंटेंसेस, सिंपल आइडिया, सिंपल इंफॉर्मेशन राइट. तो उसको फिर आप आगे फिर चेंज अप करते हैं तो इट बिकम्स अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस, ठीक है, कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज बन जाती है, एक्सटेंडेड लैंग्वेज. वी थिंक दिस वुड बी मोर इकोनॉमिक फॉर द ब्रेन और माइंड. जिन कहता है कि वो जो सिंपल सेंटेंसेस हैं मोर इकोनॉमिक और कहते हैं माइंड के लिए जाहिर है, क्योंकि बाद में बोल देता माइंड के लिए जाहिर है अच्छा है इतने के सिंपल सेंटेंसेस को लोड बर्दाश्त करे, देन फिर बाद में आप करते रहे, क्योंकि माइंड में आप सारे सेंटेंसेस का लेवल इतना तो नहीं कर सकते, वो सारे कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर ही बन जाए माइंड में, फिर उनको एक्सप्लेन करें. नो माइंड इज नॉट दैट थिंग. माइंड विल गिव यू सम आइडियाज, पहले देंगे, देन यू विल बी एबल टू वर्क ऑन दोज आइडियाज उन्हें सरफेस लेवल पे जब लाएंगे. हाउएवर वी कुड बी रॉन्ग,
In science, any theory can be proved to be wrong. At the moment, however, we assume that sentences are formed at some deep level in the mind or brain. कहते हैं यस साइंस में कुछ चीज़ गलत भी हो सकती है, कुछ ऐसे बात चेंज भी हो सकती है, क्योंकि साइंस हमेशा ये नहीं कहती आई एम कम्प्लीट नाउ, यस आई एम ओके नाउ, नो नो नो, ये कुछ और कोई और थेरीज कहती होंगी, लेकिन साइंस ऐसे नहीं कहती. तो साइंस इज ऑलवेज टू एक्सेप्ट और एम्प्रेस न्यू चेंजेस और डेवलपमेंट्स, राइट. तो साइंस यहाँ पे ये कह रहा है कि अभी हम रॉन्ग हो सकते हैं अगर, लेकिन एट द मोमेंट हमें ये इन्फॉर्मेशन है कि सेंटेंस डीप लेवल पे पाए जाते हैं सिंपल फॉर्म, राइट, हमने अस्यूम किया. So they are very basic उस level पे and can be called kernel sentences at that level. यानी वो जो deep level पे जो sentences हैं, कहते हैं कि उस level पे हम sentences को kernel या simple sentence कह सकते हैं. These kernel sentences are then operated upon by certain rules so as to produce sentences. यानी वो kernel sentences then operate किए जाते हैं, उनको operation एक किस्म का किया जाता है ताकि surface structure के फिर sentences सामने लाए जाएं. The following simple diagram illustrates this type. यानी वो इस चीज को इस डायग्राम से हमें समझाया जाता है. देखें पहले एक डीप स्ट्रक्चर है एक चीज, उसके बाद उस डीप स्ट्रक्चर के मुताबिक यू गेट डीप कर्नल सेंटेंसेस यानी सिंपल सेंटेंसेस, देन यू अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशनल रूल्स उसके ऊपर. जब ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स अप्लाई करते हैं तो यू गेट सरफेस स्ट्रक्चर्स, आप यानी सरफेस स्ट्रक्चर को एट वर्क ला रहे हैं, देन सरफेस स्ट्रक्चर को जब आप एट वर्क ला रहे हैं तो यू गेट सरफेस सेंटेंसेस, फिर वो चेन कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस होते हैं. This diagram is very simple and therefore ignores certain complications. यानी बहुत सिंपल सीखी हुई है, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें उसमें कहता है कि इग्नोर करेंगे कॉम्प्लिकेशन को. सिंपल जो यूज होते हैं, मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, वी टॉक्ड अबाउट दिस, के जैसा जैसा ये लेक्चर यानी ये टॉपिक आगे मैं एक्सटेंड करूँगा आज और स्पेशली कल परसों जब भी आगे एक्सटेंड होगा तो तीन चार में भी लेक्चर पे बन जाए, तो दिस टॉपिक विल बिकम मोर मैथमेटिकल, मोर टेक्निकल, इवन प्योर मैथमेटिक्स टाइप इक्वेशन वगैरह आपके पास आएंगे. ठीक है, तो अब हमें रेडी, वी आर बींग प्रिपेयर फॉर डैट थिंग यानी सिंबल्स के थ्रू. लेट मी ड्रिंक वाटर प्लीज. सिंबल्स को हम देखते हैं, देन वी विल क्लोज दिस टॉपिक फॉर टुडे, फिर आगे हम कल इसको करेंगे कंटिन्यू. सिंबल्स यूज इन राइटिंग, अ सिंबल रिप्रेजेंट समथिंग एल्स, फॉर एग्जांपल द नेशनल फ्लैग स्टैंड फॉर द ऑनर एंड यूनिटी ऑफ नेशन. यस सिंबल्स कहता है कि ऑनर के लिए भी हो सकते हैं और यूनिटी के लिए हो सकती है, लेकिन लैंग्वेज, इन द लैंग्वेज ऑफ साइंस देयर इज अ नीड फॉर सिंबल्स. इसमें भी आपके पास सिंबल्स की नीड है, स्पेशली लैंग्वेजेस में. Not on literature, we can choose any letter, for example a, b, greater than or plus ka sign as a symbol of anything. In linguistics too we use symbols when we write down rules. Linguistics ko bhi hame chahiye. The writing down of rules is known as formalization. Yani aap jab rules ko write down karte hain to that is known as formalization, right? That is say aap isse yun bhi keh sakte hain, explaining something in the form of precise formula, right? Aap jab किसी चीज को प्रिसाइज फार्मूला के थ्रू बयान कर रहे हैं तो डज मीन यू आर फॉर्मुलेटिंग समथिंग, राइट. यू आर राइटिंग डाउन द रूल्स एंड यू आर एक्सप्लेनिंग अ समथिंग इन विद द हेल्प ऑफ प्रिसाइज फार्मूला. सिंस चॉम्स्की वाज ग्रेटली इंटरेस्टेड इन मैथमेटिक्स, ही एक्सप्रेसेस रूल्स इन अ क्वासी मैथमेटिकल मैनर. हां, तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो बहुत इंटरेस्टेड है जी मैथमेटिक्स में, तो ही लव्स टू एक्सप्लेन दिस रूल इन द फॉर्म ऑफ मैथमेटिकल फार्मूलाज या मैथमेटिकल मैनर. लेकिन चॉम्स्की इस चीज को निगेट भी करते हैं कि दिस इज नॉट मैथमेटिक्स व्हिच आई एम डूइंग, राइट, दिस स्टिल लिंग्विस्टिक्स बट दैट इज एक्सप्लेन्ड विद द हेल्प ऑफ सिंबल्स और मैथमेटिक्स. सो हियर स्टैंड्स द सिंबल्स एस सेंटेंस के लिए, हम जब आगे इन चीजों को यूज करेंगे सेंटेंस यानी पूरा जो आपके पास सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट वगैरह. एंड एन स्टैंड्स फॉर नाउन, हियर आर द नाउन्स, नाउन्स में आपके प्रोनाउन भी इंक्लूड किए जा रहे हैं, राइट, नॉट ओनली द स्पेसिफिक कॉमन नाउन या प्रॉपर नाउन, कॉमन प्रॉपर या प्रोनाउंस आर ऑल काइंड ऑफ सेम कैटेगरी एंड में कॉल करते हैं. वी फॉर वर्ब एडजेक्टिव और एडवर्ब एक्सेट्रा, वी फॉर प्रीपोजिशन, दिस फॉर आर्टिकल. एंड ये आपको पता ही होंगी बिकॉज वी हैव ऑलरेडी सीन दीज थिंग्स इन आवर पेडागोजिकल ग्रामर एज वेल. एंड वी फॉर नाउन फ्रेज, वी पी वर्ब फ्रेज, एडवर्बियल फ्रेज, एडजेक्टिव, एडजेक्टिवल फ्रेज, प्रीपोजिशनल फ्रेज. तो नेक्स्ट इज नाउन फ्रेज. How many minutes we
left with in this meeting. Aisha, when did we start the class? Aisha? I think sir, 4:00 हम लोग 4:40 पे शायद स्टार्ट हुई थी। 4:30 पे मैंने स्टार्ट की थी, देन मैंने स्टॉप की थी मैंने रिकॉर्डिंग की। खैर, I think we should discuss this one. Noun phrase को कर ले हम। This as you wish, sir. You are not bored, I hope. As an up. No, sir. You can continue. Okay, bored तो नहीं है ना? मतलब you are okay with that? ना कि मैं continue करूँ? आप यू समझ लें कि नाउन डोमिनेट कर रहा होता है फ्रेज को, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज नाउन फ्रेज। इसी तरह वर्ब फ्रेज क्यों वर्ब होगी? बिकॉज वर्ब डोमिनेट्स देयर। Adverb phrase क्यों दिया? Because adverb dominates the phrase. तो noun phrase कहता है is also a syntactic category like a noun. It can have more than one kind of noun. That is a proper हाँ noun phrase में याद रखिए कि proper noun भी होता है, common noun भी phrase में हो सकता है, pronoun जब भी हमने ऊपर बात की है। It can have several nouns joined together. Several nouns भी हो सकते हैं एक phrase में, या single noun भी हो सकता है। That can also be known as noun phrase. It can have nouns modified by articles. Yes, noun को modify करेंगे articles या modifiers या determiner वगैरह, ठीक है? Or other words which can determine the nature or the quality of the noun or specify. Running out of time, we are left with 10 minutes. So okay, yeah. A noun phrase can also have an adjective qualifying the. यानी noun phrase में ये चीजें भी आ सकती हैं. Simply noun को आप यूँ ना समझें कि noun phrase has only noun, ठीक है? Noun phrase में ये सारी चीजें आ सकती हैं जो ऊपर दी गई हैं. नीचे पे आप symbols के थ्रू भी हमें पता चलेगा. लेकिन इसमें सबसे जो specific important चीज है, that is कि this noun phrase acts as a noun in a sentence. वो noun के तौर पे act करेगा. उसके एक्शन से हमें पता, उसके रोल से हमें पता चलेगा कि दिस इज नाउन फ्रेज। एडवर्ब फ्रेज के रोल से हमें पता चलेगा दिस इज एडवर्ब फ्रेज। और दूसरी चीज़ ये कि नाउन फ्रेज में नाउन डोमिनेट करता है और एडवर्ब फ्रेज में वो एडवर्ब करेगा, इसी तरह बाकी फ्रेजेस के नाम से इसी तरह वो तभी नाम से बनी है क्योंकि उनमें वो वर्ड डोमिनेट कर रहे होते हैं विद ओनली वन नाउन। अब नाउन फ्रेज कैसे कैसे बन सकती है? हियर आर एग्जांपल्स। विद ओनली वन प्रॉपर नाउन, यानी समीर इज अ प्रॉपर नाउन। यहाँ पे नाउन फ्रेज के पास क्या है? नाउन फ्रेज as only proper noun, PN. अब ये PN, CN तब हमें सिखाया जा रहा है क्योंकि बाद में मैथ्स बन जाएगी हमारे पास इस टॉपिक के अंदर जब हम मास्टर से चलेंगे, तो प्योर मैथमेटिक्स ही इवन बार वो दैट वुड बी वेरी इंटरेस्टिंग। हमें चीज़ें अच्छी तरह से समझ आ जाएगी इफ यू नो द बेसिक्स हियर। अगर बेसिक्स नहीं आती तो वो फिर मुश्किल हो जाएगी। विद अ कॉमन नाउन, यस, एक नाउन फ्रेज प्रॉपर नाउन भी हो सकती है और कॉमन नाउन भी हो सकती है। Noun phrase can also consist of or comprise. Noun phrase also comprises pronouns, simple pronoun भी आ सकते हैं, he, she, it वगैरह। With two proper names भी आ सकते हैं, Iqbal and Sonia। With noun and determiner भी आ सकते हैं। अब why देखिए, अब why I determiner, Taj determiner, Dad जहाँ पे दो determiner है, तो ये भी noun phrase। With adjectives qualifying the nouns, adjectives जहाँ पे qualify कर रहे हैं, तो ये भी noun phrase आपके पास हो सकते हैं। Any noun phrase has determiner plus adjective plus noun. We can see that noun takes the same place as the noun phrase does. Any noun कहता है कि वही place लेगा, occupy करेगा जो noun phrase की होती है sentence में, जो भी मैंने पहले बात कर दी थी. They belong to the same syntactic category and can fill the same slot in a sentence. कहता है कि ये एक ही syntactic category से belong करते हैं. यानी syntactic category does mean the arrangement of or the placement of a word or phrase here in the sentence. इनकी syntactic category इस sentence में इनकी place एक ही होगी, जो noun phrase की है वो noun की भी हो सकती है, and the places can be substituted, जो noun के और noun phrase की noun की भी हो सकती है। जैसे समीर ran home, यहाँ पे देखें noun phrase is equal to proper noun, the boy ran home, ये देखें आप जो सारी होंगी वो noun, एक जो simple है ना जहाँ पे simple noun था उसकी जगह आप नाउन फ्रेज हमें लाया द बॉय, उसकी जगह डैड बैड बॉय ये पूरा ले आए, तो डस मीन के द प्लेस इज द सेम, सिंटैक्टिक कैटेगरी, सिंटैक्टिक प्लेसमेंट, द पोजीशन इज द सेम, राइट? इनकी आपस में एक ही चीज है जगह सेंटेंस। इफ यू डू नॉट यूज द टर्म एनपी,
we cannot express the fact that proper nouns, common nouns, pronouns, and noun specific exactly are modified by adjectives and so on belong to the same syntactic category. Yes, agar hum inko terms ko announce na kare ya express na kare to hum nahi pata chalega same se belong karte hain. So that is necessary. Yani ye keh raha hai ki example hame batana chahiye taki aapko pata chale ki position kaise same hoti hai syntax. That is why we use the term noun phrase even we have only a single noun. Kehte hai ki hame phir hum इवन के हम नाउन फेज इसको एक्सप्लेन बताते हैं नाउन फेज को, लेकिन उसके लिए हम साथ आपको ये भी बता रहे हैं कि नाउन से फ्रेज का मतलब ये नहीं है कि बहुत सारे वर्ड्स से मिल करके इट इज मेड अप ऑफ सो मेनी वर्ड्स, राइट? इट कैन आल्सो कंसिस्ट ऑफ अ सिंगल वर्ड, सिंगल नाउन, सिंपल नाउन, प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन भी हो सकता है. तो इसलिए ये बताना कहता था. तो द डेफिनेशन ऑफ एन नाउन फ्रेज इज दैट इट्स की कंस्टिट्यूएंट्स इज द नाउन. डेफिनेशन कहता है कि इसके जो की कॉन्स्टिट्यूएंट, जो मेन एलिमेंट, जो मेन वर्ड होगा वो नाउन होगा. यानी नाउन इसको हेड करेगा, नाउन इसको डोमिनेट करेगा. वी कॉल दिस की कॉन्स्टिट्यूएंट अ हेड. यानी इसको आप हेड कहते हैं की कॉन्स्टिट्यूएंट को. यानी नाउन फ्रेज का जो की कॉन्स्टिट्यूएंट है हेड, वो नाउन है. इसी तरह वर्ब फ्रेज का जो की कॉन्स्टिट्यूएंट है आर, जो हेड है वो वर्ब होता है. ठीक है, प्रपोजिशन फ्रेज में जो हेड है वो प्रपोजिशन होगा. So the same is the case with other phrases as well. If there's anything else in that phrase, it will tell us something more about the noun that is to be dominated by it. जो भी किसी और इस अगर कोई और भी phrase में कोई चीज़ है वो उसी noun के, अगर noun phrase में कोई और ज़्यादा information है तो वो noun के बारे में होगी ना. इसी तरह verb phrase में जो होगी verb के बारे में होगी, बाकी phrases के साथ भी होगा. Because the key constituent or the key or the head actually dominates it. यहाँ पे एग्जाम्पल में आप देखें नाउन फ्रेज, वही फ्रेज को हमने सिफ्टी डायग्राम के थ्रू बता दिया. यानी यहाँ पे नाउन फ्रेज सिर्फ नाउन है. हियर नाउन फ्रेज हैज टू डिफरेंट ब्रांचेस हियर. ठीक है, टू डिफरेंट मोड्स और नोड्स हियर, दैट इज डिटरमिनर एंड नाउन. यहाँ पे नाउन फ्रेज कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री थिंग्स. ठीक है, डिटरमिनर, एडजेक्टिव और नाउन. तो लेकिन ओवरऑल हम सबको कह सकते हैं कि इट इज नाउन फ्रेज. इसको भी कह सकते हैं, इसको भी कह सकते हैं. तो देर आर सम अदर सिंटैक्टिक कैटेगरीज और नाउन फ्रेज की हैं. यस, जस्ट एज अ नाउन फ्रेज हैज अ नाउन एज इट्स हेड, अ वर्बल फ्रेज, अ वर्ब फ्रेज वीपी हैज अ वर्ब एज इट्स हेड. इन द सेंटेंस समीर रेन होम इज अ वर्ब. हियर रेन होम में देखें, यहाँ पे ये एक फ्रेज है आपके पास, आपको पता चल गया कि रेन होम, he ran home. तो ran home में आपके पास जो main head है या की constituent ran है, because ran इसको dominate कर रहा है phrase को. इसके जो meaning है ran के आगे information we are getting, home is an extension of the meaning ran. यानी ran where ran home, यानी इसी meaning की आगे extension है. इसी तरह noun की जैसे थी ऊपर a good boy, यहाँ पे यानी आगे अब boy आपने लगा दिया ये की constituent, आप good बेशक लगाएं तो that is actually the extension of boy, जो boy के बारे में बता रहे हैं. तो हमें जो जिस फ्रेज का जो हम नाम जब देते हैं वर्ब फ्रेज का मतलब है जो वर्ब के बारे में इंफॉर्मेशन हम बाकी वर्ड्स देंगे अगर ज्यादा वर्ड्स होते हैं. तो नाउन अगर फ्रेज दे रहे हैं इसका मतलब है नाउन इज द की कॉन्स्टिट्यूएंट आर हेड ऑफ द फ्रेज एंड डोमिनेट्स द फ्रेज एंड द अदर फ्रेज एंड अदर वर्ड्स इनसाइड द फ्रेज गिव्स सम मोर इंफॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन अबाउट दैट की कॉन्स्टिट्यूएंट. तो जहाँ भी वही चीज है, समीर रैन होम इसमें रैन होम इज अ वर्ब फ्रेज, और होम जो हमें गो के होम इज अ नाउन, नाउन है लेकिन जो रैन के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है. तो रैन होम इज अ वीपी यानी वर्ब फ्रेज, द वर्ब व्हिच इज एट इट्स हेड इज रैन. दिस वीपी कैन कंटेन अ नंबर ऑफ अदर थिंग्स. फॉर एग्जांपल इट कुड हैव अ नाउन यानी होम, यानी वीपी में होम भी आ सकता है, नाउन भी आ सकता है, एडवर्ब भी आ सकता है, प्रपोजिशन और प्रपोजिशनल फ्रेज आ सकती है इसमें, आफ्टर इट इसमें वो भी लगा सकते हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें इसी को एक्सटेंड करेंगी यानी वर्ब को. But all other phrases will come under the head of which. Let's see here. Let's see the examples here. Then we are done with this topic. आज के लिए. Samir ran. पहली बात. अब we are just focusing on an verb phrase here. अच्छा. अगर noun phrase में देखें तो सब में आपके पास ये मिलेगा. Samir noun phrase. अच्छा. वो आपने embedding of phrases भी पढ़ा है. अब देखें phrases के अंदर there are some other phrases as well. जैसे अंडर द हेडिंग ऑफ प्रपोजिशन फ्रेज यू गेट नाउन फ्रेजेस, आपके पास डायग्राम में देखा था, यहाँ पे भी वो चीज़ हो सकती है. लेकिन अब पहले हम
फादर फ्रेज या मदर फ्रेज को देखते हैं, जब लार्जर फ्रेज को देखते हैं उसके अंदर पे जितनी आती हैं वो बात का काम है, उसको हम अलग करते हैं, लेकिन फर्स्ट काम हमारा हो रहा। तो हेयर वी हैव रैन एज अ फ्रेज, यानी वर्ब फ्रेज, यहाँ पे वर्ब फ्रेज रैन होम है, यानी होम रैन के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हम दे रहे हैं। तो यहाँ पे रैन क्विकली इज वर्ब फ्रेज, ये जो क्विकली है गो के, दिस इज एडवर्ब, स्टिल इट्स गिविंग सम इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग रैन। सो यहाँ पे रैन होम टू हिज मदर। अब ये इवन के यू हैव एन एक्स्ट्रा प्रेपोजिशनल फ्रेज, होल प्रेपोजिशनल फ्रेज स्टिल टू हिज मदर को अगर आप देखें किस चीज के बारे में बता रहे हैं, ये रैन को एक्सटेंड कर रहा है, रैन वेयर, रैन होम, और फिर रैन टू, यानी टू हिज मदर, ये टू हिज मदर अकेला तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे इसका मीनिंग। तो अगर आप ये रैन के साथ जोड़ेंगे, यू आर कनेक्टिंग दिस फ्रेज विद दिस, राइट, यू आर एक्सटेंडिंग सम इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग रैन। तो समीर रैन होम टू हिज मदर, तो इट इज ओवरऑल अ वर्ब फ्रेज। तो आप फिर इसे डिवाइड करें तो फर्दर आएगा आपके पास ये वर्ब आएगा, ये नाउन आएगा, ये प्रेपोजिशन फ्रेज आएगा, फिर इसे प्रेपोजिशन फ्रेज को फर्दर डिवाइड करें उसके अंदर यू विल गेट दिस नाउन फ्रेज, यानी हिज मदर, फिर नाउन फ्रेज को आप फर्दर डिवाइड करें तो हिज आपको डिटर्मिनेंट मिलेगा, राइट, और मदर आपको फिर नाउन मिलेगा, तो वो फर्दर प्रोसेस है। In all the above example, ran, that is the verb, is the most important thing. Everything else is just additional information telling us more about the verb. Thus, everything else will be dominated by the verb. Thus, a VP will certainly contain a verb as a verb. Okay, वही same information है. We are left with few seconds here. If you have any question, do ask me on WhatsApp because we are almost done with the time. My time is pura hoga. Thank you very much for to you both for being the member of the class for today, or I suggest her to join the online class from tomorrow onwards. Thank you, Asan and Aisha.